जय हिंद दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल द एमर्स विशाल शर्मा पर स्वागत है। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे और आप सभी की पढ़ाई भी अच्छे से चल रही होगी। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दें, जिससे और लोग भी इन वीडियो को देख सकें और हमारे चैनल से जुड़ सकें। दोस्तों, अगर आपको मैं बता दूं कि मैं आपको इस चैनल पर आपको एम्प्लॉयमेंट की न्यूज़, किसी भी तरह की जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ होती है वो प्रोवाइड कराता हूं एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड। और आपको मैं फ़िलहाल हिंदी की वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूं, जिसे मैं थोड़ा बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको और सब्जेक्ट के भी वीडियो प्रोवाइड करा सकूं। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल की पहली वीडियो नहीं देखी है तो आपको हिंदी की प्लेलिस्ट मिल जाएंगी, जिसमें आपके विलोम शब्द, लोकोक्ति या मुहावरे और अनेक शब्दों का एक शब्द में 3 टॉपिक आपके क्लियर करा चुका हूं, और जिनमें से आपके मैराथन भी उनकी आएंगी, जो कि यूपी ट्रिपल एच पैट, यूपी पुलिस या अन्य किसी भी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। ये बिल्कुल मैं आपको बता देता हूँ कि क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट ही रहेंगे। तो आज ये आपकी चौथी क्लास है, इसकी भी अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप इसकी भी सारी क्लास देख सकते हैं। और आपको फ़र्क देखना हो तो आप सिर्फ प्रैक्टिस सेट लगा लेना किसी भी एग्ज़ाम के, वहाँ पर पूरा पढ़ने के बाद आपको इनमें से क्वेश्चन ज़रूर मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, ये सब बातें बात की हैं, अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखो, सबसे पहला शब्द है हमारा योगीश्वर है, तो इसे हम योगियों में श्रेष्ठ कहते हैं। दोस्तों, समध्वनि और समध्वनि और भिन्नार्थक शब्द, यानी ध्वनि इनकी बोलने की एक सी होगी, लेकिन अर्थ अलग अलग होंगे। जैसे योगीश्वर है और योगेश्वर है, बोलने में एक से लगते हैं लेकिन इनके अर्थ अलग अलग हैं। जैसे योगीश्वर का अर्थ है योगियों में श्रेष्ठ, योगेश्वर का अर्थ है महादेव। रत है, रत को बोलते हैं लीन, और जैसे रक्त है खून। व्यंग्य, ये आधा ग लगेगा, इसमें ग पूरा लगा हुआ है। व्यंग्य, व्यंग्य का होता है कटाक्ष करना या किसी पर टिप्पणी करना। व्यंजन होता है पकवान, और व्यजन होता है पंखा। तो अंक की बिंदी और खाली का ही फर्क है। तो व्यंजन का अर्थ हो गया पकवान, और अंक की बिंदी हटते अर्थ हो गया पंखा। जैसे शंकर है, शंकर को बोलते हैं शिव, शिव जी महाराज को शंकर बोलते हैं। और शंकर होता है मिश्र जाति का, ये फसलों में होती है शंकर प्रजाति। पांचवा है सकल, सकल का अर्थ होता है दोस्तों टुकड़ा, और जो सकल होता है ये सारा होता है। जैसे कहते हैं ना, सकल आपको संस्कृत में मिलेगा, ये दोहों में मिल जाएगा ये वाला सकल। तो शराब होता है जैसे मदिरा, और शराब होता है कसोरा। तो बै और वह का ही फर्क है मात्र, लेकिन बोलने में एक से ही है। जैसे सब होता है लाश, और सब होता है रात। शास्त्र का अर्थ होता है दोस्तों धर्म ग्रंथ, और शस्त्र होता है हथियार। शान होता है तड़क भड़क, जैसे कहते हैं ना शान, शान है उसकी, तो यानी उसकी तड़क भड़क ही बोल देंगे उसको। और शान होता है धार तेज करना। शिखर होता है चोटी, और शेखर होता है सिर। सिरा होता है नाड़ी, और सिरा होता है छोर। सुक होता है तोता, और सूख होता है जौ। सूर होता है वीर, और जो दूसरा वाला सूर है वो होता है सूर्य। तो देख लो, सा और स का फर्क है, बोलने में बिल्कुल एक से हैं लेकिन अर्थ अलग अलग हैं। शोक होता है वियोग या दुख, और शोक होता है चाव, यानी किसी चीज़ का शौक होना, चाव होना। संख्या होता है एक जहरीली उपधातु संख्या, और संख्या होता है गिनती। संघ होता है दोस्तों साथ, और संघ होता है समूह। जैसे आरएसएस है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, तो वो समूह ही है। संदेह है शक होना, और सदेह है शरीर के साथ, यानी संदेह तो होता है शक, और सदेह यानी देह के साथ, तो शरीर के साथ, देह होता है शरीर। सजा होता है अलंकृत, और सज्जा होता है सजावट। सत्य होता है सत्य, और सत्य होता है सारभाग। सत्य होता है दोस्तों एक गुणीय स्वभाव, और सत्व दोस्तों सत्व में दोनों। पहला है जिसमें एकता है सत्व एक गुणीय स्वभाव, इसमें दूसरा भी तय हो वो होता है बल। और स्वत्व, ये स्वत्व है, थोड़ा ये टाइप में मिस्टेक है। स्वत्व होता है अधिकार। 21वां सती, सती को बोलते हैं दोस्तों साध्वी, और सती होता है 100 साल। सन होता है पटुआ या टाट, और सन होता है वर्ष। तो देख लो, सिर्फ आध्या हलंत का ही फर्क है। सप्त होता है दोस्तों 7, और सप्त होता है साप पाया हुआ, श्रापित ही बोलते हैं जिसे। सम होता है समान, और दूसरा सम होता है शांति। ये वाली शांति है, ये तय पर छोटी मात्रा है, ये गलत टाइप हुआ है। तो सर होता है सरोवर, और शर होता है बाण। सर्ग होता है अध्याय, और स्वर्ग होता है देवलोक। 27वां है सर्व होता है सब, और सर्व होता है शिव। स्वर्ण होता है उच्च वर्ग का, और स्वर्ण होता है सोना। सामान होता है सामग्री, समान होता है बराबर, और सामान्य का अर्थ होता है साधारण।
साला होता है पत्नी का भाई, और दूसरा जो साला है ये होता है घर। जैसे आपकी अश्वशाला होती है, अश्वशाला बोलते हैं ना रे, तो ये घर ही है। 31वां है सास यानी पत्नी या पति की माँ। सांस होता है श्वास या प्राण। शीशा एक धातु होता है और शीशा होता है कांच। तो देख लो, तो शीशा लिखने का तरीका भी हमारा कभी आपका ज़्यादातर गलती होता है, तो शीशा इस तरह लिखा जाता है। 33वां है सुखी यानी सुखयुक्त, और सूखी होता है शुष्क। सुगंध होता है सुवास, और सौगंध होता है कसम। सुत होता है बेटा, और सूत होता है रुई का बाग। सुधार होता है ठीक करना, और सिधार होता है उठ जाना। 37वां है सुधी। सुधी होता है होश, और शुद्धि होता है बुद्धिमान। तो सिर्फ छोटी मात्रा और बड़ी मात्रा के फर्क है, और देख लो दोस्तों अर्थ अलग हो जाते हैं। जैसे सुर होता है देवता, और स्वर होता है आवाज। सूची होता है सुई, और सूची होता है सुई, और सूची होता है तालिका। क्योंकि जो छोटी मात्रा है वो थोड़ा वैसे बोली जाती है तेज, और बड़ी मात्रा खींच कर बोली जाती है। सूर होता है सूर्य, और सूर होता है वीर। ये आपका इसी में पहले भी आ चुका है इसी क्लास में। स्वेद होता है दोस्तों पसीना, और स्वेद ये वाला स्वेद, और ये वाला स्वेद है, ये होता है सफ़ेद। हट होता है परे हो, और हट होता है जीरो। जैसे हट परगु, हमारे यहाँ बोल देते हैं हट परगु, तो उसका होता है हट जा। हरण होता है ले जाना, जैसे रावण ने सीता जी का हरण किया था, माता सीता का। हरिण होता है मृग यानी हिरण। हरि हो तो बोलते भगवान विष्णु को, और हरि होता है हरे रंग की। हल होता है व्यंजन अक्षर यानी जिसमें दल है, मतलब हल। और हल होता है समाधान यानी किसी चीज़ का हल करना। तो दोस्तों इस तरह आज आपकी ये क्लास भी कंप्लीट हुई, और अगर आपने हमारी क्लासेस चारों देखी हो तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों आपको जब प्रैक्टिस सेट दोगे तो आपको उसमें फ़र्क भी दिखाई देगी, आपके सब कुछ याद हो चुका है। अगर आपके याद होगा तो आपका रिवीजन भी हो गया होगा। तो दोस्तों इन वीडियो को अपने ग्रुप में शेयर कर दें, और चैनल को अधिक से अधिक शेयर करें, प्यार दें, और सब्सक्राइब करें। अब आपसे मिलते हैं, इसी की मैराथन मिलेगी आपको दोस्तों वेडनेसडे के दिन, यानी बुधवार या बृहस्पतिवार तक आपको इन्हीं की मैराथन मिल जाएगी, जिसमें आपके 200 प्लस क्वेश्चन होंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट। और कल आपके लिए लोकोक्ति मुहावरे की मैराथन आने वाले, जिसमें आपके भी 200 प्लस ही इंपॉर्टेंट होंगे। तो दोस्तों मिलते हैं कल आपसे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।